वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और आने वाले सामने बेल आइकन पर दोबारा से क्लिक कीजिए। इसके बाद सबसे ऊपर ऑल पे क्लिक कर दीजिए। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। टेक एंड सोशल चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं Xiaomi के एक टॉय के बारे में, यानी इंडिया में लॉन्च हो चुका है। और आपको बता दूं कि Xiaomi Mi जो स्मार्टफोन इंडिया में बनाती है और फेमस है स्मार्टफोन और पावर बैंक के लिए, वो चाइना में काफी सारे प्रोडक्ट बनाती है। खिलौने से लेके जूते तक, घड़ियां तक, सभी कुछ बनाती है Mi यानी Xiaomi। लेकिन इसके 5 साल पूरे हो चुके हैं इंडिया में, तो इन्होंने अपने वहां से कुछ प्रोडक्ट यहां पर लॉन्च स्टार्ट कर दिया है करने, जिससे कि यहाँ की मार्केट और भी ज्यादा ये लोग ग्रो कर पाए, यानी हर सेक्टर में ये लोग चले जाएं। तो दोस्तों Mi ने यानी Xiaomi ने अपना एक टॉय जो है, टॉय ट्रक की शेप का टॉय है और उसमें उसे लॉन्च किया है इंडिया में। इंडिया में कैसे लॉन्च किया है, यानी आपको इसे क्राउड फंडिंग के जरिए आपको फंड यानी पेमेंट करनी पड़ेगी क्राउड फंडिंग के जरिए। तो Mi Xiaomi ट्रक बिल्डर टॉय करके इसका लिंक दिया गया है। वहां पर जब आप क्लिक करेंगे तो 1500 एंट्री मांगी गई है अभी फिलहाल शुरुआत में। यानी 1500 एंट्री का मतलब ये है कि 1500 लोगों को ये टॉय बेचा जाएगा और वो भी क्राउड फंडिंग के जरिए। यानी सबसे पहले आपको पेमेंट करनी पड़ेगी और जैसे ही पेमेंट आप करेंगे तुरंत ही प्रोडक्ट आपके पास नहीं आएगा। Mi यानी Xiaomi क्या करेगा, उस फंड से आपको इतनी कीमत में इस तरह के ट्रक्स टॉय ला के देगा और फ्री डिलीवरी करेगा। Mi ने साफ कहा है कि जब भी उसकी ये ट्रक अवेलेबल हो जाएंगे टॉय ट्रक, तो वो इनको आपको डिलीवर करेगा, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो यहाँ पे क्राउड फंडिंग के जरिए पैसे जमा कर रही है Xiaomi। 1500 एंट्री हो चुकी हैं और जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ करीब करीब 900 एंट्री फिल हो चुकी हैं। यानी 900 लोगों ने ऑलरेडी पैसे दे दिए हैं। तो कितना प्राइस रखा गया है दोस्तों, इसका प्राइस बहुत ही कम यानी 1199 रुपये रखा गया है। तो आप चौंकी मत, क्योंकि 1199 में आपको जो चीज़ मिलने वाली है उसके अंदर बहुत सारी खूबियां हैं, बहुत सारे स्पेसिफिकेशन है। यही मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। देखिए मेरा वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। तो Xiaomi यानी Mi का ये ट्रक बिल्डर टॉय है, ये है बच्चों को ध्यान में रख के बनाया गया है और उनकी कंसंट्रेशन और सेल्फ मोटिवेशन के लिए ये ट्रक टॉय का इस्तेमाल किया गया है। जो Xiaomi ने कहा है कि कंसंट्रेशन बढ़ाता है बच्चों की और उनके मोटिवेशन को बढ़ाता है। तो ये ट्रक बिल्डर है क्या, ऑलरेडी ये इतने साइज का, यानी ये जितना बड़ा है, काफी बड़ा एक तरह का ट्रक है। मतलब एक ट्रक जो कि ये ट्रक जो होता है उसी का एक छोटा सा नमूना है, प्रारूप है। तो ये इतना बड़ा रहेगा, करीब करीब इतना बड़ा। और उसके अंदर यानी जो ट्रक बना हुआ है वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो सकता है। यानी उसके अंदर जो टुकड़े अगर करें छोटे छोटे पार्ट्स में उसको खोल लें तो 530 टुकड़े निकलेंगे, यानी 530 ब्लॉक्स है। तो इसमें करना क्या होता है दोस्तों, इसमें करना ये होता है कि ट्रक आपके सामने बना हुआ होता है, बच्चे को देखना होता है कि ये ट्रक पूरी तरह से किस तरह से बना हुआ है, उसको पूरी तरह से याद करना होता है। वो याद कर लेता, माइंड कर लेता है कि कहाँ पे कौन सा पार्ट था, किस कलर में कौन सा जगह कौन सा ब्लॉक लगेगा। उसके बाद आपको सारे ही ब्लॉक हटा देने हैं। जब सब ब्लॉक हटा देंगे तो वो एक तरह का ब्लॉक का एक ढेर बन जाएगा और आपको फिर दोबारा से उस ट्रक को बिल्ड करना है। तो इसमें दो ऑप्शन है। अगर आपने ट्रक को पूरी तरह से देखा है और आप अच्छी तरह कंसंट्रेशन से उसे फिल करते हैं, सारी चीजें बनाते हैं, तो ट्रक बन जाएगा, वरना उसकी जगह बुलडोजर बन जाएगा। इसमें 2-in-1 सिस्टम दिया गया है कि आप ट्रक बना सकते हैं या बुलडोजर बना सकते हैं उस 530 टुकड़े से। यानी और वो भी जो भी टुकड़ा है वो है प्लास्टिक, लेकिन अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक है जो बच्चों को बिल्कुल भी हार्म नहीं करता। इसमें जो प्लास्टिक लगी हुई है वो ड्यूरेबल है, यानी कोई भी ब्लॉक्स जल्दी से टूट नहीं सकता और बिगड़ नहीं सकता। क्योंकि 1-2 ब्लॉक अगर टूट गए तो वो पूरी तरह से ट्रक डिस्ट्रॉय हो जाएगा और पूरी तरह से अच्छी तरह से नहीं बन पाएगा। तो इसमें जो प्लास्टिक यूज की गई है वो है ABS एंड PC प्लास्टिक, जो बच्चे अगर मुंह में चबाते नहीं है, क्योंकि बच्चों की आदत होती है कोई भी चीज़ मुंह में लेने की, तो उस तरह से उनको वो हार्म नहीं होगा और खतरनाक केमिकल्स उनके अंदर नहीं जाएंगे। तो इस तरह की सारी प्लास्टिक यूज की गई है और इसका सिर्फ और सिर्फ ये मोटिवेशन है, Xiaomi Mi ने ये कहा है कि इसका सिर्फ बच्चों को सेल्फ कंसंट्रेशन देने
इसका सिर्फ मकसद ये है कि बच्चों का सेल्फ कंसल्टेशन यानी उनकी जो दिमागी चीज़ है वो उसको इम्प्रूव करने के लिए है। तो ये ब्लॉक्स है 1199 में और इसकी एंट्री ये आपको ऑनलाइन कहीं नहीं मिलेगा, केवल Xiaomi की जो वेबसाइट है उस पर लिंक दिया हुआ है Xiaomi Mi ट्रक बिल्डर टॉय। वहां पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको पैसे देने पड़ेंगे, यानी 1199 रुपये आपको पेड करना पड़ेगा और आपकी मर्जी से या आप जब चाहेंगे तब वो ट्रक नहीं आएगा। क्या होता है कि 1500 एंट्री दे रखी है वहां पे और 900 एंट्री फिल हो चुकी है। उसका मतलब ये होता है कि 1500 लोग जब पैसा दे देंगे तो उसके बाद Xiaomi किसी भी अच्छी कंपनी से उस तरह के ट्रक को बनवाएगा, ठीक है। उसके बाद जब वो तैयार हो जाएंगे तो वो आपके पास आपको हमेशा इन्फॉर्म करता रहेगा कि कब तक वो भेज देगा और उसके बाद वो फ्री डिलीवरी करेगा। इंडिया में वो फ्री डिलीवरी करने वाला है ऐसा Xiaomi की वेबसाइट पे। जब आप जाएंगे तो आपको वहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों वेट करते रहिए Xiaomi Mi इस तरह की और क्या क्या चीज़ लाने वाला है, क्योंकि चाइना में ऑलरेडी वो जूते से लेके रबड़ तक बहुत सारी चीज़ें बनाता है। जूते भी आते हैं और उसके और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, लेकिन इंडिया में धीरे धीरे एक एक प्रोडक्ट वहाँ से आ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। रेड कलर पे सब्सक्राइब करना है, क्लिक करना है, सब्सक्राइब हो जाएगा चैनल। और बेल आइकन घंटी दिखे उसको भी दोबारा से क्लिक कर दीजिए, जिससे इस तरह की और भी लेटेस्ट वीडियो आपको देखने को मिलती रहे हमेशा सबसे पहले। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो पे कमेंट करना मत भूले। थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में।